बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक और नई वीडियो के साथ पाकिस्तान डिफेंस अपडेट्स में आप तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ। खबर जी F-17 थंडर ब्लॉक 3 के हवाले से है। खबर बहुत बड़ी है और एक तरह से नया तारीखी संगे मील है जो इस एयरक्राफ्ट ने अबूर किया है। खबर यह है कि पाकिस्तान ने अपना 50वां F-17 थंडर ब्लॉक 3 बना लिया है और ये इस एयरक्राफ्ट की प्रोडक्शन का एक तारीखी संगे मील है। यानी अब तक F-17 थंडर ब्लॉक 3 50 की तादाद में बन चुके हैं। पहले 2025 में ताज़ा तरीन ऑफिशियल सीरियल नंबर 342-25 के मुताबिक 42वां F-17 थंडर ब्लॉक 3 बनाया गया था। अब ताज़ा तरीन अपडेट्स के मुताबिक प्रोडक्शन तेजी से आगे बढ़ रही है और 50वां यूनिट मुकम्मल हो चुका है। प्रोडक्शन 2022 में संजीदगी के साथ शुरू हुई थी। 2024 तक 20 प्लस एयरक्राफ्ट पाकिस्तान में बनाए जा चुके थे। 2025 में तेजी आई और अब 2026 के वस्त में 50वां एयरक्राफ्ट बनाकर 50 प्लस का फिगर क्रॉस कर लिया गया है। कामरा में प्रोडक्शन रेट 16 से 20 तैयारे एक साल में बनाने की कैपेसिटी है और ये बढ़ता जा रहा है। इसकी बहुत सी वजूहात हैं। सबसे बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान एयरफोर्स इनको तेज रफ्तारी के साथ इंडक्ट कर रही है। इसके अलावा दूसरे ममालिक भी इस एयरक्राफ्ट में दिलचस्पी ले रहे हैं। 40 अरब डॉलर के मुतवक्का मुआहदे आने वाले सालों में इस एयरक्राफ्ट को लेकर मुख्तलिफ ममालिक से हो सकते हैं, जिनमें सऊदी अरब और बांग्लादेश भी शामिल हैं। ये एयरक्राफ्ट सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि आज़रबाईजान को भी 40 एयरक्राफ्ट फ्राहम करने हैं। इंडोनेशिया भी इसमें दिलचस्पी ले रहा है और दीगर बहुत से ममालिक भी चीन और पाकिस्तान के साथ राब्ते में हैं। अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो पाकिस्तान एयरफोर्स के पास ब्लॉक 1, 2, 3 सब मिलाकर 180 से ऊपर बन चुके हैं। दोस्तों, ये सिर्फ नंबर नहीं, पाकिस्तान की फिजाई ताकत और खुद मुख्तारी की मिसाल है, चीन के साथ शराकत और कामरा की मेहनत का नतीजा। जबकि दूसरी तरफ भारतीय एयरफोर्स के लिए तेजस जहां से शुरू हुआ था अभी तक वहां ही खड़ा हुआ है और पाकिस्तान तेज रफ्तारी के साथ 50 का हिस्सा अबूर कर चुका है। F-17 थंडर ब्लॉक 3 के हवाले से ये मेजर अपडेट थी जो आप तमाम दोस्तों तक पहुंचा दी गई है। पसंद आए तो लाइक करें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।